कोल्ड और कफ में बार-बार मेडिसिन नहीं, एक बार ये हर्बल टी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सबसे पहले एक टी पॉट में पानी और 1 स्पून शुगर डाल दीजिए। अब ऐड कीजिए लौंग, इलायची, दालचीनी और फ्रेश क्रश्ड अदरक। इन सबको अच्छी तरह से उबालने दीजिए ताकि सारे फ्लेवर पानी में इन्फ्यूज़ हो जाएँ। अब टी लीव्स ऐड करके सिर्फ 1 मिनट और बॉयल कीजिए। इसके बाद टी को स्ट्रेन कर लीजिए और एंड में फ्रेश लेमन जूस ऐड कीजिए। बस गरमा-गरम एरोमेटिक हर्बल टी तैयार है। हर सिप आपको फ्रेश और रिलैक्स फील कराएगी। ऐसी ईज़ी और हेल्दी रेसिपी के लिए वीडियो को लाइक, सेव और फॉलो ज़रूर कीजिए।